तो प्रॉपर आपको पैकेजिंग यहाँ पे मिलने वाली है, पैक हो रही है। ये क्रॉकरी के आइटम्स है, कप और प्लेट आप देख रहे हो यहाँ पे अच्छी तरह से बॉक्स पैकिंग होती है, उसके बाद में इसमें क्रॉकरी डलती है। और इस तरह से आप देख सकते हो करीबन 5 से 10 हजार आइटम यहाँ पे ऑलरेडी पैक हो चुके हैं, डिस्पैच होने के लिए रेडी है। तो अगर आपको नई वैरायटी बनानी है, आप लोगों को परचेज करना है, तो स्क्रीन पर नंबर दिए गए हैं, आप जाकर के कॉल कर सकते हो। और अगर प्रॉपर डिटेल्ड वीडियो देखना है तो यूट्यूब चैनल इनक्रेडिबल व्लॉग्स पे जाकर के देख लो।